भाई देख लो, अब हमारी चेन जो है शाइन मार रही है भाई, ये देख रहे हो। आहा, अब देख के ना सुकून आ रहा है एक। तो बड़ा पता है इसकी बहुत डाउन हाइट है पीछे से बहुत। हाँ वो पीछे टच होता है मडगार्ड के साथ। चेन टाइट करनी है, होगी? हाँ लगा दूं? हाँ ल्यूब भी लगाऊंगा। ओ भाई जहर। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू द अनदर व्लॉग। आई होप सब खैरियत होंगे। सो जी भाई लोग, आज का व्लॉग चेक करो कहाँ से स्टार्ट हो रहा है। हाईवे के पास एक जगह है, वहाँ पे मैं स्टार्ट करूँ। एक्चुअली मैं बाहर निकल गया था। सो आज जो है हम अपने बाइक की जो है चेन वॉश करवाने वाले और चेन टाइट करवाने वाले। मैं आपको दिखाता हूँ मेरे बाइक की चेन की कितनी बुरी हालत हो रखी है। ये चेक करो, ये देखो, मैंने कल वाले व्लॉग में भी आपको दिखाया था। ये दिख रहा है यहाँ से टच हो रहा है। इतनी लूज हो रखी है ना, इतनी लूज हो रखी है, क्या ही बताऊँ। देखो देख रहे हो, मतलब इसको रस्ट लग चुका है। इनकी चेन जो है ना बहुत जल्दी ख़राब हो जाती है। चेक कर लो, इसकी चेन वगैरह टाइट करवाते हैं, उसके बाद आपसे मिलते हैं। चलो फिर मोटो व्लॉग सेटअप पे लेट्स गो। सो लेट्स गो भाई लोग, जाते हैं हम करानगर। एक्चुअली मेरा दिल नहीं कर रहा है, बट फिर भी क्या हो गया अंकल, तो जाते हैं करानगर भाई लोग। देखते हैं करानगर पे करवाते हैं चेन टाइट और ल्यूब वगैरह भी लेंगे, ठीक है ना। चेन पता है इतनी ज़्यादा शोर करी ना, ज़्यादा जब मैं मतलब ऐसे छोड़ देता हूँ ना एक्सीलेटर दे के गियर्स में। ये देखो अभी आपको आवाज़ नहीं आएगी, कहाँ पे आवाज़ सुनाऊँ मैं, देखना नीचे से बहुत ज़्यादा शोर कर रही है भाई, बहुत ज़्यादा। कहीं पे ये मतलब शांत सी जगह ना, वहाँ पे मैं आपको आवाज़ सुनाता, देख लेना। ये थोड़ी थोड़ी आ रही होगी, आ रही है ना, बहुत गंदा शोर कर रही है भाई, बहुत। इतनी लूज हो रखी है कि नीचे से टच हो रही है भाई उसके साथ। नीचे से जो एग्जॉस्ट है ना, एग्जॉस्ट के साथ नीचे से टच हो रही है भाई, गंदी है भाई। इसका ना हैंडल बहुत बुरा लगता है भाई, इतना बड़ा इतना चौड़ा हैंडल है ना इसका। कहीं मतलब गाड़ी के बीच में से निकलना होता है ना, तो मैं डरता हूँ यार, ये साइड से टच हो जाएगा, इस चीज़ से डर लगता है मुझे, क्योंकि इसका हैंडल बहुत चौड़ा बहुत लंबा है भाई। चेन टाइट करनी है, होगी? हाँ लगा दूं? चेन ल्यूब भी लगाओगे? हाँ ल्यूब भी लगाऊंगा यार, लेकिन ल्यूब के बाद रखना पड़ता है ना उतना टाइम। क्या 2-3 घंटे रखना पड़ता है। नहीं थोड़ा चलाना है। चलो ठीक है, ल्यूब भी डालेंगे ना और चेन भी टाइट करवा देंगे, बस ये मेन चीज़ है। फिर थोड़ा बहुत फ़ोन ये ठीक हो जाएगा। देख रहे हो यहाँ से टच हो के यहाँ से ख़राब हो गई है भाई, बहुत गंदी हालत हो रखी है इसकी। ओह ओह, ये देखो रस लग चुका है इस पे पूरे को। इतना शोर भाई, इतना शोर, मैं क्या ही बताऊँ आप लोगों को, इतना शोर। रस लग गया यार। देखो ना यहाँ से यहाँ पे टच होता है, इतना लूज हो गया देखो। ओह हो गया सिंपल। भाई देख लो, अब हमारी चेन जो है शाइन मार रही है भाई, ये देख रहे हो। आहा, अब देख के ना सुकून आ रहा है एक। हाँ मुझे पता है, मुझे यही लेना था, दोनों को लेना है हमें। तो इसका फ्रंट चल रहा है। हाँ ए भी दे इधर मोड़। ओ भाई जहर, बड़ा पता है इसकी बहुत डाउन हाइट है पीछे से बहुत। हाँ वो पीछे टच होता है मडगार्ड के साथ। सट ल्यूब
कल हम बढ़ा देंगे गाइस इसकी हाइट। देखो ना बहुत डाउन है भाई, बहुत डाउन। चलो भाई लोग, हो चुका है हमारे चेन का काम भी डन। अब देखो भाई कुछ शोर ही नहीं है भाई, इस चेन ने मुझे बहुत परेशान करके रख दिया था यार, बहुत ज़्यादा। अब टाइट हो गई है, अब मज़ा है चलाने में भाई। ये बहुत गंदा शोर था चेन का, ठीक है। देखो जरा जरा, हाँ, क्या फीलिंग आ रही है भाई अब चलाने में। अब थोड़ा सा भी शोर है ना, थोड़ा सा भी शोर नहीं आ रहा है बाइक पे, थोड़ा सा भी शोर, मतलब एकदम स्मूथ हो गया है। क्या बताऊं यार, इस चेन ने इतना परेशान करके रखा था ना भाई, इतना परेशान। पहले तो मुझे समझ ही नहीं आ रहा था ये शोर आ कहाँ से रहा है, ठीक है। पहले मुझे समझ ही नहीं, मैं सोचता था आगे से कहीं से शोर आ रहा है इस बाइक को। उसके बाद जब पता चला मुझे अब अच्छे से कि फिर चेन लूज हो गई है, 2-3 दिन पहले ही मुझे पता चला कि चेन लूज हो गई है, ठीक है। तो हमने जो है आज चेन करवाई टाइट, और साथ में जो है हमने ल्यूब भी डलवाया। अब 1 वीक के बाद फिर से डालेंगे। अब तो मैं डेली ल्यूब डाला करूँगा और ध्यान रखा करूँगा कि चेन जब लूज हो जाएगी तो मैं टाइट करवा दिया करूँगा, है ना। साथ साथ ही चेन को भी टाइट करवा दिया करेंगे और चेन लूब भी डाल दिया करेंगे साथ साथ, है ना। अब से केयर अच्छे से करनी है बाइक की।